एक छोटा तोता जंगल में चीकू का बीज गिरा देता है। बंदर और तोता मिलकर छोटी सी मिट्टी तैयार करते हैं और बीज को ढक देते हैं। बंदर खुशी में बहुत सारा पानी एक साथ डाल देता है। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर चीकू का पेड़ बन जाता है। दोनों दोस्त मीठे चीकू खाकर मजे करते हैं। लेकिन एक दिन जब दोनों बाहर होते हैं, तभी एक लोमड़ी आकर पेड़ की जड़ें खोद डालती है। तोता वापस आकर दुखी हो जाता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं।